हेलो गाइस, वेलकम टू न्यू ब्लॉग। आज के ब्लॉग में हम आपको बताने हैं हमारे बाड़े का व्यू। भाई लोगों, चलो देखते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो, लाइक सब्सक्राइब। भाई लोगों, भैंसों को पानी लाया हूँ। इधर गाय मैंने पापे से बांध दी है। अब आपको हमारी भैंसें भी बताते हैं। पानी पिलाकर हमने हरी घास के अंदर चरने को छोड़ दी है। भाई लोगों, धूप थोड़ी कम हुई है अब जाकर। ये देखो हमारी बकरियाँ और भैंसें चल रही है एकदम नेचुरल शुद्ध घास के अंदर। ऐसी घास जहाँ पर यह मतलब मिट्टी वहाँ पर भी उग जाए तो और मज़ा आ जाए। एक नंबर पूरा बाड़ा हरा कचन हो जाए भाई लोगों। और यहाँ पर वो क्या बोलते हैं, वो कांदा आता है ना वाइट कलर का, जो मतलब हाथ पर कहीं पे भी रगड़ने पर जलन करने लग जाता है। वो ये वाला कांदा है, ये देख सकते हो। इसकी ये पंखुड़े, इसके भी हाथ टच कर लोगे ना तो बहुत ख़तरनाक खाद चलेगी, सहने नहीं होगी, इतनी ख़तरनाक खाद चलती है। और इधर हमारे एकदम बढ़िया तरीके से घास उगी हुई है। लोगों चलो बैठते हैं इसके अंदर। लो, घास के अंदर हम बैठ चुके हैं। ये देखो घास, ये देखो घास मैंने, ये देखो इस घास को भैंस से खा रही है। भाई लोगों, गर्मी तो बहुत है, अभी भी बहुत ख़तरनाक वाली गर्मी पड़ रही है। क्यों, ये राजस्थान है, राजस्थान में ऐसा ही होता है। ज़्यादा आज उमस हो रही है तो मतलब बरसात आने के ज़्यादा से ज़्यादा चांस है। हमारे ये मतलब पहले के पूर्वज ये से बताते थे, साइंटिस्ट भी यही बताते हैं, मतलब जितनी अमूज गर्मी होगी उतने ही चांस है कि बारिश आएगी। भाई लोगों, पेड़ के पास में आ गया हूँ जिससे मेरे को धूप ना लगे। और गर्मियों के अंदर मतलब चिड़िया आती है पानी पिलाने के लिए, पानी पीने के लिए। उनके लिए भी हमने इंतज़ाम किया है और उनके खाने पीने का इंतज़ाम हमने किया है। मतलब वहाँ पर वो छाट दिख रही है, उस छाट पर हम जो मतलब खाती है गेहूँ बाजरा जवार, ऐसे जो चिड़िया खाती है ना, वो बिखेर देते हैं। मोर भी आते हैं यहाँ पर। और पानी पीने का इंतज़ाम आपको बताते हैं भाई लोगों। पानी पीने का इंतज़ाम ये देखो, अभी ये बहुत गंदा हो गया इसमें यार, कुछ मरा हुआ है यार, कोई बच्चा इसमें चिड़िया गिर गया। ये देखो मर गया लगता है सर, वो बहुत बदबू मार रहा है। इसको खाली करेंगे, थोड़ा आराम करते हैं, फिर इसको खाली करते हैं भाई लोगों। और आज मुझे लगता है कि बरसात आ सकती है, क्योंकि उमस बहुत हो रही है। उमस हो रही है तो बरसात आने के चांस भी ज़्यादा है। और आज बाड़े बस मैं ही आया हूँ, और तो कोई आया नहीं है अभी। या तो कोई आ जाएगा या नहीं आएगा, तो फिर आखो दिन मैं रहूँगा, मतलब आखा दिन मैं रहूँगा। मैं राजस्थान से हूँ, इसलिए हिंदी तो मैं बोलता नहीं हूँ, मारवाड़ी बोलता हूँ ज़्यादातर। क्योंकि ज़्यादातर हमारे भारत में जाएगी वीडियो, जो हमारी मारवाड़ी तो और बढ़िया है। थोड़ी हिंदी थोड़ी सी मारवाड़ी बोलते हैं। और कभी कभी वीडियो के अंदर पूरी हिंदी बोलता हूँ, कभी मारवाड़ी बोलता हूँ, कभी दोनों को मिक्स कर बोलता हूँ। भाई लोगों, इस ब्लॉग को यहीं पे ख़त्म करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, उसमें हम करेंगे छुपन छुपाई का खेल, जिसमें 5-6 या 3-4 जने रहेंगे, जिनको मैं ढूंढ रहा हूँ उनको दूंगा 1-1 घंटे का टाइम। फिर इस बाड़े के अंदर वो कहीं पे भी छुप सकते हैं। ये आराम से 1 बीघा के लमसम है, नहीं 1 बीघा से ज़्यादा मान लो, मुझे सही अंदाज़ नहीं। और इसमें मतलब
मतलब लकड़ियाँ और पेड़ कहीं पे भी, मतलब पत्थर के पीछे, मतलब पेड़ पर, पहाड़ पीछे, कहीं पे भी, मतलब भैंसों की ठान लेकर भी छिप जाते हैं बहुत बार। तो वो रहेगा हमारा छुपन छुपाई का पार्ट फर्स्ट। फिर आप उसमें कमेंट करोगे तो मैं पार्ट सेकंड भी बनाऊंगा। और इस वीडियो पर ज़्यादा से ज़्यादा 100 कमेंट करवा देना भाई लोगों। और ऐसे ब्लॉग देखने के लिए लाइक सब्सक्राइब, चैनल पर नहीं हो तो लाइक कर दो और सब्सक्राइब कर दो भाई लोगों। हेलो गाइस, वेलकम टू न्यू ब्लॉग। आज के इस ब्लॉग में हम आपको हमारा अधूरा रहा हुआ मतलब ट्रिगर बताएंगे। आपको चैनल पर नहीं हो तो लाइक सब्सक्राइब कर दो। चलो हम हमारे ट्रिगर पर चढ़ते हैं, आपको बताते हैं। वहाँ पर हमारा ट्रिगर है, ये पौधा है, आप देख सकते हो। आपको जूम कर दिखाता हूँ। वहाँ पर हमारा ट्रिगर है। चलो हम ऊपर चढ़ते हैं। चलो यार गाइस, यहाँ पर मकोड़े हो रहे हैं, देखो ये मकोड़े काट सकते हैं यार। चलो भाई लोग कोशिश करते हैं ऊपर चढ़ने की और फिर आपको बताते हैं ऊपर का व्यू। गाइस डर लग रहा, जैसे तैसे ऊपर तक पहुंच तो गए। अब मकोड़ों का ध्यान रखकर, ये देखो ट्रिगर हमारा, इसका काम हम अधूरा छोड़ दिया था। अब हम ऊपर चढ़ते हैं गाइस। ये देखो इतना ही काम पूरा किया, ऊपर छत लगाने का काम था, इधर लकड़ियाँ लगा दी। ये था हमारा अधूरा रहा हुआ ट्रिगर। अब मुझे लग रहा है मेरे को मकोड़े काट सकते हैं, इसलिए मैं नीचे आ गया भाई लोगों। मकोड़े ऊपर तो नहीं चढ़ गया, देता हूँ। ऊपर नहीं चढ़े मकोड़े भाई लोगों। और अभी हम बाड़े में हैं, हमारे बाड़े का वीडियो है ये। आपको हम अभी बारिश का मौसम है, इसलिए आप देख सकते हो हरी हरी घास हो रही है, देख लो एकदम नेचुरल घास है। आपको हाथ टच कर बताते हैं, ये देखो एकदम नेचुरल घास आप देख सकते हो। पूरे बाड़े में यही है। हेलो, आपको ऐसे ब्लॉग देखने हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लो। और अभी आपको बताते हैं, हेलो, हमारे खाकले की पोट। ये देखो यहाँ पर हम सोने आते हैं। तो ये खाकला, ये जेड़ी, हेलो, ये मैं बाहर निकलता हूँ और फिर बताते हैं आपको। और चलो चलते हैं गाइस आगे बढ़ते हुए। इधर हमारे भैंसें बंधी हुई है और आपको हमारा स्विमिंग पूल बताते हैं, जिससे हमने पन्नी हटा दी। अभी बारिश का मौसम है इसलिए भाई लोगों पन्नी हटा दिए। तो अब वो कैसा दिखता है आपको बताते हैं। ये देखो गाइस, ये हमारा स्विमिंग पूल कुछ इस टाइप का दिखता है, ये देख सकते हो। इसमें ये देखो होल हो रहा है, ये होल जो ये होल दिख रहा है, इसके अंदर सांप वाप भी हो सकते हैं, इसके अंदर छेड़िया नहीं। जो एक और होल है, ये देखो सारे इस होल में मिट्टी निकाली हुई है, ज़रूर कुछ ना कुछ है। जो ऐसे बहुत सारे होल है। नीचे यहाँ पर थोड़ा पानी भरा था इसलिए ऐसा हो रहा है। इधर पत्थर आ गए थे इसलिए इसको और ऊंडा ना कर पाए, वरना और गहरा करते हम। चलो स्विमिंग पूल से बाहर निकलते हैं और बाहर का व्यू बताते हैं। ये देखो इतना बड़ा हमारे स्विमिंग पूल की लेंथ है। चलो इधर चलते हैं भाई लोगों। धूप बहुत है, छाँव में चलना पड़ेगा। और ये देखो हमारी बकरी, और देखो एक और बैठी है। गाइस
ऊपर चलते हैं पत्थर पर। चलो ऊपर चढ़ने वाले। हम पत्थर पर आ चुके हैं गाइस, देखो। और यहाँ से व्यू दिखाते हैं आपको, ये देखो, यहाँ से आप देख सकते हो भाई लोगों। और बहुत धूप पड़ रही है अभी, बाकी का व्लॉग शाम को शूट करेंगे। और अभी हमें चलना है भैंसों को पानी पिलाने के लिए, तो हम इसी व्लॉग को यहीं पे ख़त्म करते हैं। उसके पहले आप ऐसे छोटे छोटे ब्लॉग देखने के लिए चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दो भाई लोगों। ये मैंने फ़ोन पे रख दिया है। घर वालों ने ब्लॉग बनाने के लिए मना भी कर दिया है, डांट भी पड़ी। ऐसे तो मैं रोज़ ब्लॉग डालता, पर फिर घर वालों को पता चल गया कि ये मतलब गेम खेलता है, गेम की वीडियो अपलोड करता है, इसलिए मेरे को वो डांट पड़ी और यूट्यूब पर वीडियो बनाना भी बंद हो गया। इतने दिनों से आज जाकर ब्लॉग बनाया हूँ भाई लोगों। मैं अभी ज़्यादा बड़ा तो हुआ नहीं, और फ़ोन भी घर वालों का है। जब मेरा खुद का फ़ोन आएगा ना, तब एक रोज़ डेली वीडियो अपलोड करूँगा भाई लोगों। और ऐसे आपका प्यार सपोर्ट बना कर रखे भाई लोगों। और अभी आपको एक चिड़िया बताता हूँ, चिड़िया देखना आप। देखो आपको जूम कर कर दिखाता हूँ। और चिड़िया, मेरा फ़ोन इतना बड़ा नहीं है जो जूम करने पर मतलब वीडियो फटे ना। आपको ऐसे साफ नहीं दिख रहा होगा, पर क्या करें, फ़ोन छोटा है भाई लोगों। चलो इस ब्लॉग को यहीं पे ख़त्म करते हैं। लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, नए हो तो। और ऐसे ब्लॉग देखना, वॉचिंग दिस वीडियो।